નમસ્કાર હું છું પૂજા રાવલ આપ જોઈ રહ્યા છો ધી કેસરી ટાઈમ આજ રોજ આઈઆઈટી ગાંધીનગર દ્વારા આયોજિત સૈનિક સ્કૂલના શિક્ષકોના તાલીમ વર્ગને શિક્ષણ મંત્રી શ્રી પ્રફુલ્લ પાનસેરિયાના હસ્તે ખુલ્લો મૂકવામાં આવ્યો હતો ત્યારે શિક્ષણ મંત્રી પ્રફુલ્લ પારિયાએ જણાવ્યું હતું કે બાળકોમાં શિક્ષણ થકી જ સારા વિચારો પ્રસ્થાપિત અને ત્યાગની ભાવના પેદા કરી શકાય છે સાથે સાથે સરકાર ભાવના રાષ્ટ્રને કંઈક અર્પણ કરવાનો ભાવ પણ બાળકોમાં શિક્ષણ થકી જ આવી શકે છે ભારત દેશની સંસ્કૃતિ જ્ઞાનની પૂજા કરે છે બાળક શિક્ષણ મેળવ્યા બાદ ભાષાવાદ કૌમવાદ પ્રમતવાદ કે જ્ઞાતિવાદ જેવા દૂષણોમાં ન પડે તે પ્રકારના વિચારોનું સિંચન વિદ્યાર્થીમાં કરવું જરૂરી છે આ પ્રસંગે આઈઆઈટીના ઉપકુલપતિ ડૉક્ટર કલ્પેશ પાઠક ચિલ્ડ્રન યુનિવર્સિટીના ઉપકુલપતિ ડૉક્ટર સંજય ગુપ્તા આઈઆઈટીઈના ના તાલીમ વિભાગના નિયામક થરેજા ડેપ્યુટી ડાયરેક્ટર નંદન પંડ્યા બાલાચડી સૈનિક સ્કૂલના આચાર્ય કર્નલ શ્રેયસ મહેતા આઈઆઈટીઈ રજિસ્ટ્રાર શ્રી અનિલ વર્ષદ સહિત સૈનિક સ્કૂલના શિક્ષકો ઉપસ્થિત રહ્યા હતા संजय जी गुप्ता श्रेय मेहता जी डॉक्टर सोनल जी डॉक्टर अनिल उपस्थित आप सब एक भारत श्रेष्ठ भारत का दर्शन कर रहा हूं आप सभी गुरुजनों को मेरा प्रणाम आप जैसे गुरुजनों जब गुरुकुल परंपरा में हमारे यहाँ पढ़ाते थे तैतरीय उपनिषद में लिखा है बात लास्ट में जब विद्या थी, विद्या पूर्ण विद्या पाठ आश्रम छोड़ते हैं तब तो गुरु उसको एक संदेशा देते हैं तैतरी उपनिषद में लिखा है और पहला शब्द है मातृदेवो भव पितृदेवो भव आचार्य देवो भव स्वाध्याय स्वाध्याय में तू तो आस नहीं कर देव समझना और मम्मी पापा ने जो अपने लिए कुछ किया है तो उसका ऋण आपको चुकाना है ये शिक्षा दी जाती थी ये शिक्षा ही श्रेष्ठ है आखिर हम क्यों इतना मेहनत करते हैं क्यों कि हमारा बच्चा पढ़े आगे बढ़े डॉक्टर बन जाए इंजीनियर बन जाए ऑफिसर बन जाए थी? अपना नहीं रहेगा तो ये फीलिंग आदमी को छीन नहीं देंगे और जो रियल लाइफ क्या है तेजस्विता तत्परता त्याग की भावनाएं ये सब हमें सिखाना लेकिन एक बच्चा स्कूल में पढ़कर युद्ध होता है प्रांतवाद करता है भाषावाद करता है ये जिम्मेदारी हमारी है, है।, है। पर्यावरण ये हमें बच्चों को बचपन से ये सिखाना चाहिए सिखा रहे हैं अभी सिखाना चाहिए कि विचारों के प्रदूषण में ही से ही सब प्रदूषण बढ़ रहे हैं हमारी नालंदा का नालंदा को आक्रमण ने चला दिया था आज भी नालंदा का नाम जीवित है और नरेंद्र भाई ने अभी भी वहां जाकर इनोवेशन किया है यहां भारत भारत में ज्ञान की पूजा होती ज्ञान की पूजा यहां कोई ज्ञातिवाद धर्म जाति आधारित कभी पूजा नहीं जाता है इसलिए तो हम डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सर को रिस्पेक्ट करते हो मैं भी करता हूं इन्होंने ज्ञान राष्ट्र को समर्पित किया और समर्पण की भावना ही महानता बनाती ये महानता राष्ट्र के लिए बहुत जरूरी है इस पृथ्वी में विचारों का युद्ध सबसे डेंजरस है बातों का युद्ध सबसे डेंजरस है तो त्याग की भावना बचपन से ही से। भारत की मिलिट्री में जो हमारे जवान माँ के लिए काम कर रहे मातृदेव के लिए माता के लिए इसलिए सबसे आर्मी हमारी स्ट्रॉन्ग इसलिए है कोई पैसे के लिए नहीं कर रहे तो एक बात ये रही कि बच्चे के एजुकेशन शिष्टाचार बढ़े सभी लोगों को प्रति उसका सम्मान रहे किसी को कम ना समझे किसी को नीचा न समझे इक्वल आप भी मनुष्य और मैं भी मनुष्य ये हमें सिखाना पड़ेगा नरेंद्र भाई मोदी साहब के मार्गदर्शन के बावजूद धोरण छठी कक्षा से गीता का अभ्यास कर फरक जात हमने कर दिया और विश्व के लिए आज समझो विचारों श्रेष्ठ होना चाहिए एक यूथ बाहर निकलते ऐसा हम जॉब नहीं मिलती ऐसा ऐसी शिक्षा ऐस ऐस नहीं है समझो हमें पहाड़ों से लड़ना पहाड़ों से चिर कर आगे जाना है समुद्रों को तैरना है नदी से सामने किनारे तक निकलना है होती तेजस्वी होती शिक्षा आप यहां आए हुए गांधीनगर में दो दिन की है कई दिन की बारह दिन बारह दिन तक आप यहां रुकने वाले सभी का हार्टली वेलकम है और शिक्षा विभाग में गुजरात अभी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में भी आगे बढ़ रहे 96,000 सिक्स थाउजेंड हमने ये स्मार्ट क्लास गुजरात में प्राइमरी और एजुकेशन शिक्षा में दे दिए गए पंद्रह हजार कंप्यूटर लैब हमने शुरू करवा दिया है एक एक साल में और बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर कॉलेजेज स्कूल आधुनिकता के साथ टीचर ट्रेनिंग के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं आप सब गुरुजनों को मेरा वंदन प्रणाम अस्तु